दोस्तों आज हमारे पास एक फ़ोन है नोकिया 105। इसमें प्रॉब्लम क्या है, ये जो है चार्ज नहीं हो रहा है। ठीक है, सिंपल सी प्रॉब्लम है, चार्ज नहीं हो रहा। इसमें जो है जैक ख़राब है, इसका चार्जिंग वाला जैक। अब जो है आज हम इसका जैक चेंज करेंगे, और जैक जो हम चेंज करेंगे वो बिना लाइट के जैक चेंज करेंगे, बिना किसी लाइट के साधन के जैक चेंज करेंगे इसका। ना तो आयरन लेंगे ना एसएमडी मशीन लेंगे, इसका बिना लाइट के जैक चेंज करेंगे। दूसरा ध्यान से देखना, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है, और इस तरीके से आप किसी भी फ़ोन का जैक चेंज कर सकते हो, किसी भी अपने घर पे रह के चेंज कर सकते हो। ठीक है, अपने घर पे जैक लेके आओ, 10-20 रुपए का जैक जितने का भी मिलता है, 20 का 50 का जितने का मिलेगा, जैक लेके आओ अपने घर पे, और आप अपने हाथ से जैक डाल सकते हो। बहुत ध्यान से देखना, वीडियो बहुत मज़ेदार है, बहुत हेल्पफुल है। ठीक है, ये फ़ोन हमने खोल दिया है, इसके बोर्ड को बाहर निकाल लेते हैं। निकल गया, ये इसका जैक है। अब हम इसमें एक रबड़ का छल्ला लगा लेते हैं ताकि डिस्प्ले में कोई डैमेज ना हो। ये आराम से यहाँ रुकी रहेगी। अब देखो हमारे पास ये सिंपल सी चीज़ है, क्या है, ये मोमबत्ती सबके घरों में होती है। ठीक है, अब क्या करेंगे, हम मोमबत्ती को जलाएंगे और उसके बाद इसको थोड़ा सा नीचे से हीट देंगे जहाँ पे जैक लगा हुआ है। फ़ोन में देखो कोई आसपास कोई आईसी वगैरह ना हो, बॉल आईसी ना हो। ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखना हीट करने से पहले। अब हमने इसको हीट किया थोड़ा सा, एक चीज़ का ध्यान रखना, मोमबत्ती की लो लगनी चाहिए बस। इस पर लो से ज़्यादा हीट होता है, ये नीचे लगा दोगे आप काला हो जाएगा। अब खाली लो से बहुत ज़्यादा हीट लगती है। ठीक है, और काला भी नहीं होगा आपका जैक। ठीक है, ये हट गया, ये लिया हमने नया जैक। ये जैक ले लिए दूसरा। अब हम इस जैक पे थोड़ा सा पेस्ट लगा लेंगे, ये होता है सोल्डरिंग पेस्ट। थोड़ा सा पेस्ट लगा दिया इस पर, ना भी लगाएंगे तब भी काम करेगा। अब पहले हम क्या करेंगे, हम जो है कॉटन से इसको बोर्ड को थोड़ा साफ़ कर लेंगे। इस कपड़े से कर लो या कॉटन से कर लो। ठीक है, हमने इसे रगड़ के थोड़ा सा साफ़ कर दिया, सिंपल है। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सुखा लेंगे इसको, और उसके बाद इस पर थोड़ा सा हमने लगाएंगे पेस्ट, सोल्डरिंग पेस्ट लगा दिया थोड़ा सा। पहले साफ़ किया फिर पेस्ट लगा दिया। अब हम जो फिर से जलाएंगे मोमबत्ती को। अब थोड़ा सा हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये जो हमारा जैक है ना, ये जैक, इसकी जो ये पिने हैं इनको थोड़ा सा ऊपर को उठा लेंगे नाखून के सहारे से, ये किसी भी चीज़ के सहारे से, थोड़ा सा हल्का सा, ज़्यादा नहीं, बिल्कुल हल्का सा। जो ज़्यादा हो जाए तो उसे नीचे को दबा देंगे। ठीक है, इसको हमने थोड़ा सा ऊपर को उठा लिया, ज़्यादा नहीं। अब क्या करेंगे, हम मोमबत्ती लेके आए और
इसको अपने पीसीबी को थोड़ा सा हीट करेंगे। ठीक है, ये पिघल गया है। अब हम जैक को यहाँ पर रख देंगे। अभी हम क्या करेंगे, देखो सपोज दैट ये जैक फिट नहीं बैठ रहा, तो हम सिंपल सा एक काम करेंगे फिट बैठाने के लिए। ये जो इसकी टांगे हैं ना, ये जो जैक की लेग है जो मुड़ी हुई है, इसको सीधा कर लो, किसी भी तरीके से कर लो। ये सीधा कर लिया, ट्यूजर से कर दी मैंने, तो सीधी कर दी, बैठ नहीं रही थी। और अगर सेम मिल जाए तो उससे तो अच्छी कोई बात ही नहीं है। ठीक है, ये सीधा कर लिया। अब मोमबत्ती लेके आए, इसको थोड़ा सा हट किया। जैक को हमने बैठा लिया सही जगह पे। ठीक है, थोड़ा सा और आउट हो रहा है, इसको थोड़ा सा हम और इधर करेंगे अपनी तरफ को। बैठ गया, ये बिल्कुल सही बैठ गया अपनी जगह पे। सारी लेग जो है नीचे टच हो गई। और बिठाने के बाद इसको थोड़ा सा ना इस तरीके से दबा देंगे, जैक को इस तरीके से दबा देंगे। ठीक है, गरम गरम को ही दबाना है, ऐसा नहीं कि बाद में। गरम गरम को थोड़ा सा दबा दें, क्योंकि हमने पीने थोड़ी सी उठाई थी ना, वो प्रॉपर तरीके से नीचे को बैठ जाएंगे। अब देखो हमारा जैक एकदम बढ़िया लगा। ठीक है, इसको फिर से कॉटन से साफ कर लियो। ठीक है, और ये जैक दोस्तों बहुत मजबूत लगता है, क्योंकि इसमें जो है ना, यहाँ पे पॉइंट होते हैं शोल्डर को पकड़ने के। जैक के नीचे जो वाइट होते हैं ना, वो शोल्डर को पकड़ने के लिए होती है। ये उखड़ेगा भी नहीं, बहुत मजबूत जैक लगता है इस तरीके से। अब हम इसको चेक करते हैं। चेक करने के लिए मल्टीमीटर लेके आए। मल्टीमीटर ना भी हो तो बैटरी लगा के चेक कर सकते हैं, मेरे पास तो है, इसलिए मैं चेक करके दिखा रहा हूँ। ठीक है, ये मैंने यहाँ पर डिस्प्ले को लगा दिया, ऊपर फिट कर दिया। रबड़ लगा देता हूँ। अब ये लगा हुआ हमारा चार्जर। ठीक है, ये मैंने जैक में लगा दिया। अब हम वोल्टेज चेक करेंगे। अगर हमारे 5 वोल्ट आ गए, 4 वोल्ट से ऊपर आ गए, 3.9 से ऊपर वोल्ट आने चाहिए। 3.9, 4, 5। अगर मान के चलो नहीं आए तो थोड़ा सा एक काम और कर लेंगे, ज़रा सा एक
बत्ती जलाएंगे थोड़ी सी। थोड़ा सा पेस्ट लगा के थोड़ा सा इसको और दबा देंगे। चल कर ले ना वालों हो गया। फोन है क्या? लगा दे यार, फोन लगा दी। मोबाइल लगा हमने क्या किया, थोड़ा सा गर्म करके बस इसको दबाया है। अभी देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। ठीक है, ये थोड़ा सा ना ये मेरे को परेशान कर रहा है। ये जो पिन है ना, ये इसको मैं चेंज कर दूँगा बाद में। अभी मैं दिखा देता हूँ ऐसे। देखो 4.1 वोल्ट आ गए। और अब मैं आपको दिखाता हूँ बैटरी लगा के। ये रही हमारी बैटरी। बैटरी लगा ली। अब हम फिर से चार्जर को लगा रहे हैं। ये हमने चार्जर लगाया और बैटरी चार्जिंग स्टार्ट। ठीक है, बिल्कुल सिंपल है, आसान, कोई भी कर सकता है। थोड़ा सा एक्सपीरियंस चाहिए बस। ऐसा हो सकता है कि एक आध जैक ख़राब हो जाए, लेकिन उसके बाद आप जो है इसको ना आसानी से घर पे भी लगा सकते हो। ठीक है, अब दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखना, अगर वो वीडियो अच्छी लगी हो ना तो अपने भाई को सपोर्ट करना, लाइक और सब्सक्राइब शेयर भी कर देना। ठीक है, अब हमने इसको जो है फिट कर दिया। एक बार फिट करने के बाद और चेक करेंगे। फिट हो गया। फिट करने के बाद बैटरी लगा दी। फिर से लगाते हैं। बैटरी लूज। ऑन कर लिया मैंने। ऑन करने के बाद देखेंगे। अब लगाते हैं चार्जिंग। ये देखो चार्जिंग चल गई। बिल्कुल बढ़िया तरीके से हमारा जैक एकदम बढ़िया बैठा है। और ये बहुत ज़्यादा मजबूत होता है। ऐसा नहीं कि हमने मोमबत्ती से लगाया तो कमज़ोर रहेगा, ऐसा कुछ नहीं है। ये बहुत मजबूत जैक रहता है, जल्दी से ख़राब नहीं होता। ठीक है दोस्तों।
अब रिक्वेस्ट आपसे यही है, आप वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर कर लें, ताकि तुम्हारे भाई आगे को अच्छी वीडियो बनाएं। मोबाइल से भी रिलेटेड वीडियो बनाते रहता हूँ मैं, और टेक्निकल वीडियो बनाऊँगा मैं आगे को और भी। ठीक, शुक्रिया, धन्यवाद।